अगर गलती से आप अपना फ़ोन गिरा देते हो और उसमें से क्रैक्स आ जाते हैं तो डोंट वरी, दिस 300 रुपीज़ लिक्विड कैन सेव योर फोन एंड यू कैन इजीली बाय इट ऑन अमेजोन। आपको बस इस लिक्विड को अपने फोन के क्रैक्स पे लगाना है और ये जो प्लास्टिक शीट्स हैं इनसे अपने फोन को कवर कर देना है लाइक दिस। ये आपको बॉक्स में मिल जाएंगी। इसके बाद आपको अपने फोन को 30 से 40 मिनट तक धूप में रख देना है एंड दैट्स इट। आपके फोन से सभी क्रैक्स गायब हो जाएंगे और आपका फोन बिल्कुल मक्खन की तरह स्मूथ चलेगा। बट हेयर द ट्विस्ट, ये लिक्विड सिर्फ आपके फ़ोन के क्रैक्स को भरता है। अगर आपकी टच खराब है या डिस्प्ले टूट चुकी है तो ये लिक्विड उसको सही नहीं कर सकता। उसके लिए आपको नई डिस्प्ले लगवानी ही होगी। फॉर मोर वीडियोस प्लीज सब्सक्राइब एंड फॉलो फॉर मोर।